बर्ड्स जिन्हें हम बचपन से ही देखते आ रहे हैं, पर अगर क्या हो कि वो एग्ज़ाम आने बाद इस दुनिया से ही गायब हो जाए। आज हम बात करने वाले हैं दुनिया की उन 5 बर्ड्स की जो आज नहीं तो कल इस दुनिया से गायब होने वाली है। काकापो ये बर्ड न्यूजीलैंड की नेटिव है और इसकी अब सिर्फ 134 इंडिविजुअल्स बचे हैं। सेकंड है प्रूड डोव, ये भी बहुत ही जल्दी एक्सटिंक्ट होने की कगार पर है। थर्ड पर है स्नोवी आउल, साइंटिस्ट इस बर्ड को बचाने की कोशिश तो बहुत कर रहे हैं, पर शायद ये भी आने वाले समय में हमारे बीच नहीं रहे। Feeling amazed? Subscribe to our channel now and press the bell icon for never missing an update.